वेलकम गाइस, लेट्स ओपन वन मोर बॉक्स। तो आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं एंकर की डिंग डोंग बेल। सो लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड। नॉर्मल हमारी बेल, नथिंग फैंसी। खुला सा लग रहा है पहले से ही। एंकर की है, सिर्फ एक ही इफेक्ट है, डिंग डोंग, दैट्स इट। सिंपल बेल और कुछ खास फीचर है नहीं, ना रिमोट ना कुछ। ये वायर्ड है, सीधा लगानी पड़ेगी इलेक्ट्रिसिटी में एंड देन ये चल पड़ेगी। जल्दी से खोल लेते हैं, देखते हैं इसका फर्स्ट लुक। ओके, नॉर्मल सी है, दीवार पे अच्छी लगेगी, कोई बुरी सी नहीं लगेगी, कोई देख के कहेगा भी नहीं बेल है। ये दोनों तारें लगेगी अपने इलेक्ट्रिसिटी, बस इतनी सिंपल सी है। So it's the bell. I hope you liked this video. If yes, then please like, share, subscribe to this channel. Till then, bye bye.